राम राम दोस्तों, शक्ति मैकेनिक लाइव चैनल में आपका स्वागत है। हमारे पास आज BS6 की बाइक आई हुई है, HF डिलक्स की। तो ज़्यादातर समस्या ये होती है BS6 की और जितने भी गाड़ी नई निकल रही है उसका समस्या होता है। जब भी आप पीछे का ब्रेक मारते हैं तो उस ब्रेक मारने पर ची ची की आवाज़ आती है। उस आवाज़ को आज हम सही करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि आवाज़ करती किस तरह से है और क्यों करती है, और उसका समाधान भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, बाइक सिर्फ 5000 किलोमीटर चली है, नई बाइक है। इसका पीछे का आवाज़ जो आ रहा है चक्के से हम आपको दिखा रहे हैं। एक मिनट, बाइक स्टार्ट करके न्यूट्रल करें, न्यूट्रल अब करें, न्यूट्रल करें। बाइक न्यूट्रल हो गई। देखिए बाइक हमने स्टार्ट कर दिया है। अब आवाज़ सुनिए। तो इस प्रॉब्लम को हम सही करने वाले हैं। देखिए किस तरह से सही किया जाता है। बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम टाइम में इसको आप सही कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, पहले इसको खोलना है। एक नट इसको, एक नट इसको, एक नट इसको, ये तीनों नट खोल के निकाल लेना है। पहले इसको हम चक्के को निकाल करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने चक्के को खोल लिया है। ब्रेक शू आप इसका देखिए एकदम चिकना हो गया है, मतलब एकदम फर्श की तरह हो गया है। और जब ब्रेक मारते हैं तो आपका जो चक्का है वो चक्के में ये ब्रेक शू जो है जाकर लड़ता नहीं है। ये देखिए ये सरक जाता है। ये देखिए ब्रेक शू इसमें है, अभी ब्रेक शू है, लेकिन सर्विस में चक्के को ग्रीस नहीं किया जाता है एजेंसी पर। ये बात है, हम बता रहे हैं। एजेंसी पर ही बाइक ग्राहक ने सर्विस कराया था, तो इसी वजह से इसमें दिक्कत आ रही है। तो अगर आपको चेक करना है कि ब्रेक शू सही है कि नहीं, तो इसी तरह से आप इसको देख लेंगे। अगर इसके बराबर होगा तो सही है, नहीं तो बदलवाना पड़ेगा। तो इसके बराबर है, अभी नई बाइक है, या चली नहीं भी है, ज़्यादा चली भी नहीं है, तो इसका तो कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ हमको ग्रीस कर देना है अच्छी तरह से और इसको बांध देना है, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर दिक्कत हो रही है बाद में भी, ग्रीस करने के बाद भी, तब आप ब्रेक शू को चेंज कर सकते हैं। पहली चांस जो होता है जब आपका ब्रेक आवाज़ कर रहा है, चक्का पीछे से या आगे से कोई भी आवाज़ कर रहा है, तो ज़्यादा करके पीछे से ही आवाज़ आता है। अगर पीछे से आवाज़ आ रही है तो इस तरह से चक्के को खोल करके ग्रीस कर दें और अच्छी तरह से ग्रीस मोबिल लगा दें। अगर फिर भी कर रहा है तो आप पीछे का जो होता है ब्रेक शू उसको चेंज करवा दें, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि ब्रेक शू जो होता है हार्ड हो जाता है और घिसता नहीं है, इसी वजह से उसमें आवाज़ आता है। समझ रहे हैं? तो आवाज़ आता है इसी वजह से। उसको घिस करके अच्छी तरह से आरी ब्लेड से या रेगमाल से आप इसको घिस सकते हैं। उसको घिस करके लगा दें, तभी आवाज़ आता है। तो इसको हम घिस करके बताते हैं किस तरह से पहले घिसा जाता है, उसके बाद आपको बताते हैं क्या करना है हमें। तो देखिए दोस्तों, चक्का किस तरह से ग्रीस किया जाता है। देखिए HF डिलक्स बाइक का हमने चक्का खोल लिया है, और चक्के को खोलने के बाद इस तरह से कपड़ा ले लेंगे और पतला पेचकस ले लेंगे। देखिए इस तरह से कपड़ा पेच ले लेकर और पतला पेचकस लेकर के इस तरह से, जो इसमें बेयरिंग लगी है छोटी छोटी सी, ये देखिए छर्रा लगा है, इसका अंदर का जो ग्रीस है पुराना वाला, इसको निकाल लेंगे। उसके बाद ये देखिए, जब ये तक ये बीच का पार्ट एकदम साफ ना हो जाए, उसके बाद इसमें ग्रीस तब लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से साइड साइड में करके ग्रीस लगा देंगे। ये देखिए ग्रीस लगा देंगे पहले पूरा घुमा करके, उसके बाद इसको दबा देंगे ग्रीस को। देखिए पहले अच्छी तरह से ग्रीस लगा देंगे, उसके बाद ग्रीस को दबा करके फिर ग्रीस लगाएंगे, ताकि इसके अंदर जो है ग्रीस चला जाए और जो बेयरिंग है अच्छी तरह से मूव करे। और बेयरिंग जब अच्छी तरह से मूव करेगा तो आपका चक्का पूरा फ्री घूमेगा, नहीं तो जाम चलेगा और गाड़ी हीट होगी। इस तरह से देखिए, इस तरह से घुमा करके दबा कर ग्रीस को लगा देना है। देखिए उसके बाद इसका जो बीच का ग्रीस है इसको हम निकाल लेंगे। देखिए ये देखिए साइड का इसको हम पोंछ लेंगे। सफाई का बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। देखिए इस तरह से इसको साफ़ कर लेना है। उसके बाद देखिए कवर नहीं लगाना है इसको, थोड़ा सा भी ग्रीस कम है तो देखिए हम आपको बताते हैं कितना ग्रीस रहना चाहिए। देखिए इस तरह से ग्रीस लगाना है ताकि जो छर्रा है बीच का छर्रा ना दिखे। देखिए इस तरह से
ये देखिए इस तरह से लगा देना है। जब आप ग्रीस कर रहे हैं तो इसके बीच का छर्रा नहीं दिखना चाहिए। देखिए इस तरह से करना है, तभी आपका चक्का जो है अच्छी तरह से ग्रीस होगा। इस तरह से लगा देना है। देखिए छर्रा बीच का कत्ता ही नहीं दिखना चाहिए। अगर दिख रहा है समझ लीजिएगा कि चक्का ग्रीस, बैरिंग में ग्रीस नहीं है, बैरिंग में ग्रीस और डालना है। देखिए इस तरह से इसको बैठा देना है। देखिए उसके बाद कपड़े से उसको पोंछ देना है। उसके बाद जो अंदर का ग्रीस है इसको निकाल लेंगे हम। इसको हमने निकाल दिया है। ये देखिए इतना निकल गया है। अब हम आपको आगे का काम बताते हैं कि आगे क्या करना है। देखिए इस तरह से इसको साफ़ कर देंगे। सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है और ग्रीस तो नहीं रहना चाहिए ज़रा सा भी। साफ कपड़ा ले लेंगे, ग्रीस नहीं रहना चाहिए, सिर्फ बैरिंग में ग्रीस रहना चाहिए। उसके बाद देखिए इस तरह से इसको घिसा जाएगा। देखिए इतनी जिस तरह से इसमें चिन्ह खींचा गया है, मतलब निशान लगाया गया है, उस तरह से आरी ब्लेड से आप निशान लगा सकते हैं इसमें। उसके बाद आपको देखिए क्या करना है, ब्रेक शू को पहले ले लेना है और ब्रेक शू लेने के बाद ब्रेक शू को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। देखिए ब्रेक शू घिसने का सही तरीका क्या होता है। ब्रेक शू को घिसने से पहले देखिए ब्रेक शू को पहले आरी ब्लेड लेना है, उसके बाद इस तरह से घिसना है ताकि जो चिकना हुआ पार्ट है वो चिकना ना रहे और थोड़ा सा इसमें रेसा जो है इसका निकल जाए और ये थोड़ा सा मतलब कि जो होता है ना चिकना होता है, सरके ना, थोड़ा सा खबेड़ार हो जाए, मतलब कि थोड़ा सा इसमें लगने लगे। अगर चिकन रहेगा एकदम प्लेन रहेगा तो सरक जाएगा भाई, जो चक्का है वो सरक जाएगा और आवाज़ करेगा ची ची, जिस तरह से आवाज़ कर रहा था। तो इसके बाद इस तरह से घिस देना है, दोनों तरफ हमें देख लेना है, अच्छी तरह से घिस लेना है। उसके बाद आपको हम आवाज़ सुना रहे हैं किस तरह से आवाज़ कर रही है। उसके बाद ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ घिस देंगे आराम से अच्छी तरह से। देखिए इसी तरह से हमको घिसना है। आरी ब्लेड ले लेंगे या रेगमाल ले लेंगे। आरी ब्लेड से आपको काफ़ी अच्छा होता है और रेगमाल से कम बनता है, उसका जो दाता होता है कम लगता है। आरी ब्लेड से जो होता है अच्छी तरह से घिस जाता है और इससे ब्रेक शू जो है काफ़ी लोग कहते हैं कि ज़्यादा जल्दी ख़राब होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इसी तरह से इसको हम घिस लेंगे। ये देखिए पूरा हो चुका है। देखिए इस तरह से ये पूरा सेट हो चुका है। इसके दोनों तरफ से इसको हम अच्छी तरह से घिस लेंगे। देखिए इस तरह से हमको घिस लेना है। उसके बाद देखिए साइड में ग्रीस लगा देना है। यहाँ पर ग्रीस लगाना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आपका जो ये देखिए ब्रेक मारने के बाद तुरंत ये रिवर्स हो जाए। देखिए ब्रेक लगाने के बाद जब ब्रेक आप मारते हैं तुरंत रिवर्स हो जाता है, तभी आपका सही रहेगा, नहीं तो चक्का जो है जाम हो जाएगा। ये ब्रेक शू जाकर चिपक जाएगा और रिवर्स होगा नहीं। तो लगने के बाद ब्रेक शू छोड़ देना चाहिए। जब आप ब्रेक मारें तो ब्रेक शू चपक जाना चाहिए, उसके बाद छोड़ देना चाहिए। अगर यहाँ पर ग्रीस लगा रहेगा चपक जाएगा, अच्छी तरह से छोड़ ही देगा। तो ये देखिए इस तरह से चपकेगा और छोड़ देगा। तो उसके बाद इसको हम चक्का में लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से फिट करेंगे और चक्के को हम बांध करके उसके बाद आपको आवाज़ सुना करके दिखाते हैं। चक्के को पहले हम अच्छी तरह से फिट कर देते हैं। देखिए दोस्तों चक्के को हमने अच्छी तरह से फिट कर दिया है और इसको अच्छी तरह से बांध करके रेडी कर दिया है। उसके बाद आपको हम दिखाते हैं कि इसका जो आवाज़ आ रहा था ची ची की, वो आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए बाइक स्टार्ट होकर उसके बाद आप सुनिए आवाज़। तो देखिए दोस्तों चक्का हमने चला कर आपको दिखा दिया है, आवाज़ कहीं से नहीं कर रहा है। तो इसी तरह से आपको भी करना है जब आवाज़ आती है चक्के से। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय श्री राम।